अस्सलामुअलैकुम ब्यूटीफुल पीपल। आज मैं करने जा रहा हूँ दराज के एक पैकेज की अनबॉक्सिंग, जैसा कि आप देख सकते हैं। तो चलिए शुरू करते हैं। शुरू करने से पहले मैं आपको बता दूं, अगर आपने मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कीजिए, बेल आइकन को दबाइए। तो लेट्स गो। जैसा कि आप ये देख सकते हैं दराज का पैकेज। मुझे तो लगता है इसमें से इसकी मैं आपको प्राइस बता दूं। ओ यार, किधर जा रहे हो आप? ये देख सकते हैं, 2 मिनट। ये 178 है। तो इसको मैं अपने इस कटर से अनबॉक्स कर देता हूँ। अनबॉक्स हो गया। यस, आई नो देयर वाज अ स्क्रीन क्लीनर। तो ये है एक स्क्रीन क्लियर दो। मैं इसको भी खोल दूँ यार। शिट, इधर से कोई ऑप्शन नहीं है क्या इसको खोलने का? ये गत्ता ही फाड़ दे नहीं मुझे। यस, तो ये इसके साथ एक क्लोरोफॉर्म है। ये इसका स्प्रे है, बहुत ही अच्छी खुशबू है। ये देख सकते हैं। 2 मिनट। स्क्रीन क्लीनर, ये कुछ भी आप मॉनिटर है आपका, कुछ भी। और ये एक जो ऐसे कीबोर्ड को साफ करने के लिए। तो यही थी आज की अनबॉक्सिंग। अगर आपको पसंद आया तो इस वीडियो को लाइक कीजिए, मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, और बस अल्लाह हाफिज़, गुड बाय। वेटिंग फॉर नेक्स्ट वीडियो। गुड बाय, अल्लाह हाफिज़। वेट, चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया ना? सब्सक्राइब कर दो। ओके, बाय बाय। देवी और सज्जनों, एक फूटी कौड़ी के लिए अगला सवाल आपके स्क्रीन पर। यह वीडियो देखने के बाद आप क्या करेंगे? ए सब्सक्राइब, बी शेयर, सी लाइक, या डी कमेंट? भैया एक काम कीजिए, ये चारों चीजें आप कर लीजिए, वरना मैं आपको घर से निकाल दूंगा।